महिमा जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्यार भरी शायरी। तो चलिए महिमा जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। अगर चाहते हो कुछ बड़ा करना महिमा जी, अगर चाहते हो कुछ बड़ा करना महिमा जी, तो अपनी सोच बुलंद रखना, तो अपनी सोच बुलंद रखना, क्योंकि कमज़ोर सोच इंसान को गिराती है। महिमा जी, उसके इरादों को कमज़ोर बनाती है महिमा जी।